اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں ہم لوگ جو ہیں ایک سکول کا فلیئر ڈرا کرنا سیکھیں گے کولڈرا پر۔ جیسا کہ آپ لوگوں کو سکرین پہ دکھایا جا رہا ہے، بالکل ایسا ہی فلیئر جو ہے ہم لوگ آج کی اس ویڈیو میں جو ہے ڈرا کرنا سیکھیں گے۔ اگر آپ لوگ جو ہے جاننا چاہتے ہیں، بالکل ایسا ہی فلیئر ڈرا کرنا سیکھنا چاہتے ہیں، تو پلیز میری اس ویڈیو کو لائک کیجئے اور لاسٹ تک دیکھتے رہیے۔ انشاءاللہ آج کی اس ویڈیو میں آپ لوگوں کو جو ہے کچھ اسی قسم کا جو ہے فلیئر ڈرا کرنا سکھاؤں گا۔ تو چلیے ناظرین، یہاں جو ہے اپنے ٹیوٹوریل کو سٹارٹ کرنے سے پہلے میں آپ لوگوں کو اپنا مختصر سا تعارف کروا دوں۔ ناظرین، میرا نام محمد انس ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں اس ٹائم ہمارا یوٹیوب چینل انس کمپیوٹر اینڈ گرافکس، جو کہ ایک یوٹیوب چینل ہے۔ یوٹیوب پہ جائیں اور یوٹیوب پہ جانے کے بعد آپ لوگوں نے ایزیلی یوٹیوب کے سرچ بار میں ہمارے چینل کا نیم جو کہ ہے انس کمپیوٹر اینڈ گرافکس کو یا سرچ بار میں ٹائپ کر کے ایزیلی ہمارے چینل کو یوٹیوب کے اوپر فائنڈ کر لینا ہے۔ سو اوکے ناظرین، ہمارے چینل میں ان ہونے کے بعد یا آپ لوگوں نے ویڈیوز کی کیٹیگری پہ کلک کر دینا ہے۔ سو جیسے ہی آپ لوگ یہاں ویڈیوز کی کیٹیگری پہ کلک کریں گے، یہاں آپ لوگوں کے سامنے ون آف دا موسٹ ویڈیوز جو کہ آل ٹو آل گرافک ڈیزائننگ کے حوالے سے بنائی گئی ہیں، یہاں آپ لوگوں کو دیکھنے کو ملیں گی۔ سو اوکے ناظرین، ہمارے چینل پہ آئیں۔ اگر آپ لوگوں کو ہمارے چینل کا کانٹینٹ پسند آئے یا آپ لوگوں کو ہمارے یوٹیوب چینل کی ویڈیوز کی کریٹیویٹی پسند آئے، تو آپ لوگ جو ہے ایزیلی یہاں ریڈ کلر کے بٹن پر کلک کر کے ہمارے چینل کو یوٹیوب کے اوپر سبسکرائب کر سکتے ہیں۔ سو اوکے ناظرین، یہاں جو ہے سبسکرائب کرنے کے فوراً بعد بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کر لیجیے گا، کیونکہ بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کرنے کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ آپ لوگوں تک ہماری ہر نیو آنے والی ویڈیو کی لیٹسٹ اپڈیٹ نوٹیفیکیشن کے تھرو ملتی رہے۔ تو چلیے ناظرین، یہاں جو ہے میں مزید آپ لوگوں کا ٹائم ویسٹ کیے بغیر ہم لوگ آج کے ٹیوٹوریل کو سٹارٹ کر لیتے ہیں، جس میں ہم لوگوں نے جو ہے ایک سکول کا جو ہے فلیئر ڈرا کرنا سیکھنا ہے۔ تو چلیے ہم لوگ سٹارٹ کر لیتے ہیں۔ یہاں پر جو ہے میں نے کورل ڈرا کو اوپن کیا، یہاں آپ لوگ جو ہے دیکھ سکتے ہیں کہ میں یہاں پر جو ہے کورل ڈرا 9 یوز کر رہا ہوں کریٹیویٹی کے لیے۔ تو یہاں پر جو ہے میرے پاس کچھ انگریڈینٹس ہیں، میں آپ لوگوں کو یہاں زوم کر کے دکھا دیتا ہوں۔ یہ دو فوٹوز جو کہ میں نے آلریڈی انٹرنیٹ سے اٹھا کے رکھی ہوئی ہیں، ان کو جو ہے میں اپنے فلیئر میں پٹ کروں گا۔ اس کے بعد جو ہے یہ کافی جو ہے اگزامپل کے طور پر یہاں پر ہمارے سامنے ٹیکسٹ وغیرہ ہیں، ان سب کو جو ہے ہم لوگ ون بائی ون اپنے فلیئر میں ایڈ کریں گے۔ تو یہ کچھ جو ہے اس طرح کا فلیئر ہمارا یہاں پہ بننے جا رہا ہے۔ اس کی جو ہے سی ڈی آر فائل میں آپ لوگوں کو جو ہے ویڈیو کے اینڈ میں جو ہے میں آپ لوگوں کو جو ہے پرووائڈ کر دوں گا، اس میں جا کے آپ لوگ جو ہے ایزیلی اس کو ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ تو چلیے ناظرین، یہاں ویڈیو کو سٹارٹ کر لیتے ہیں اور اپنے پروجیکٹ کو بھی سٹارٹ کر لیتے ہیں۔ یہاں پر سب سے پہلے ہمارا کام کیا ہوتا ہے کہ ہم لوگوں کو جو ہے کسٹمر جو ہمیں سائز دیتا ہے فلیئر وغیرہ کا، وہ ہم لوگوں نے سائز یہاں پہ ڈرا کرنا ہوتا ہے۔ میں نے جسٹ ایگزامپل کے طور پر یہاں پر جو ہے سائز لگایا ہوا ہے، بائی ڈیفالٹ میں نے یہاں پہ جو ہے ریکٹینگولر سی میں نے ڈرا کی ہوئی ہے۔ اس کے بعد ہم لوگوں نے کرنا کیا ہے، سمپلی ریکٹینگولر کو ڈرا کر لینے کے بعد ہم لوگوں نے یہاں پہ کرنا ہے اوپر سے ہم لوگوں نے الائنمنٹ لائن لینی ہے اور بالکل جو ہے اس کے سینٹر میں ہم لوگوں نے کر کے چھوڑ دینی ہے۔ تو یہاں پر آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں الائنمنٹ لائن کو ہم لوگوں نے بالکل سینٹر میں کر لیا ہے۔ سینٹر میں کر لینے کے بعد ہم لوگوں نے ریکٹینگولر میں جو ہے یہاں سے وائٹ کلر فل کر دینا ہے۔ سو جیسے ہی ہم لوگوں نے یہاں پہ وائٹ کلر فل کیا، اب ہم لوگوں نے یہاں پہ کیا کرنا ہے، سمپلی ہم لوگوں نے یہاں سے ریکٹینگولر ٹول لینا ہے اور یہاں پر جو ہے ہم لوگوں نے ریکٹینگولر ڈرا کرنی ہے۔ جیسا کہ آپ لوگ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں کہ میں نے جسٹ ریکٹینگولر میں نے یہاں پہ ڈرا کی ہیں۔ میں ادھر سے جو ہے اس کو تھوڑا سا سائڈ پہ کر دیتا ہوں اور یہاں سے جو ہے میں اس کے چاروں کارنرز کو جو ہے میں بالکل سموتھ کر دوں گا، یعنی کہ بالکل گول کر دوں گا۔ یہاں تک جو ہے ہمارے کارنرز بالکل گول ہیں۔ میں F10 کا بٹن شیپ ٹول میں جاتا ہوں اور F10 کا بٹن پریس کر کے اس کے سائز کو جو ہے میں یہاں سے اب تھوڑا سا بڑا کر لیتا ہوں یہاں تک۔ سو فائنلی فرینڈس، اس کے بعد ہم لوگوں نے کرنا کیا ہے، دونوں لیئر کو ہم لوگوں نے سلیکٹ کر کے R کا بٹن پریس کرنا ہے۔ تو یہ جو ہے بالکل رائٹ میں جو ہے رائٹ کارنر میں جو ہے یہ بالکل ہمارے سامنے ایڈجسٹ ہو جائے گی۔ اس کے بعد ہم لوگوں نے کرنا کیا ہے، سمپلی میں اس میں جو ہے یہاں سے ریڈ کلر فل کر دیتا ہوں اور یہاں سے جو ہے اپنا جو ہے ٹیکسٹ وغیرہ جو مجھے اس میں ٹائپ کرنا ہے، جیسا کہ میں نے یہاں پہ پہلے سے ہی لکھ کر رکھا ہوا ہے، جیسا کہ آپ لوگ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں جوائن اس ٹوڈے۔ یہاں سے میں بلکہ اس کو فرنٹ آف پیج کرتا ہوں، جوائن اس ٹوڈے فار بیسٹ ایجوکیشن۔ اس میں جو ہے میں یہاں سے وائٹ کلر کو فل کر دیتا ہوں اور اس کے جو ہے بالکل سینٹر میں اس کو کر دیتا ہوں اور یہاں سے جو ہے
मैं अपनी पीछे वाली जो है शेप को शेप टूल की मदद से मैं यहाँ से जो है बड़ा कर लेता हूँ इसकी नोट्स को पकड़ के। ओके यहाँ तक जो है हमारे सामने बेस्ट है और इस टेक्स्ट को जो है मैं बिल्कुल इसके सेंटर में कर देता हूँ। उसके बाद हम लोगों ने करना क्या है, बिल्कुल इसी को हम लोगों ने जो है नीचे डुप्लीकेट कर लेने के लिए हम लोगों ने Alt F7 का बटन प्रेस करना है। ट्रांसफॉर्मेशन का डायलॉग हमारे सामने यहाँ पे ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि ट्रांसफॉर्मेशन का जो है मेरे सामने टैब यहाँ पर ओपन है। उसके बाद हम लोगों ने करना क्या है, नीचे वाले जो है बॉक्स में हम लोगों ने क्लिक करके यहाँ हम लोगों ने कर देना है अप्लाई टू डुप्लीकेट। सो जैसे ही मैंने यहाँ पे अप्लाई टू डुप्लीकेट पर क्लिक किया तो यहाँ पर जो है नीचे मेरे सामने जो है एक डुप्लीकेट लेयर यहाँ पर आ गई है। तो मैंने इसको यहाँ पे सेट कर लिया और एक और मैंने यहाँ पर डुप्लीकेट की और दोनों को मैंने यहाँ सेलेक्ट करके इसके राइट में मैंने इस तरह से सेट कर दिया। सो फाइनली फ्रेंड्स उसके बाद हम लोगों ने करना क्या है, हम लोगों ने इनके कलर्स वगैरह को चेंज करना है। जैसा कि इसमें मैं जो है फाउंटेन फिल कलर फिल करूँगा, जस्ट मैंने यहाँ से जो है फाउंटेन फिल कलर फिल कर देना है। जैसा कि मैंने इसमें यहाँ से रेड कलर जो है थोड़ा सा डार्क कर दिया, यहाँ से मैं 20% ब्लैक कलर यानी कि क्रिप्टन कलर मैं इसमें फिल करता हूँ और दूसरी तरफ जो है मैं यहाँ पे ऑरेंज कलर जो है इसमें फिल कर देता हूँ और यहाँ से मैंने इसको कर दिया ओके। और बिल्कुल उसी कलर को मैं नीचे डुप्लीकेट कर देता हूँ और सेंटर वाले में जो है मैं यहाँ से एक तरफ जो है मैं यहाँ पे जो है 10% मैजेंटा कलर फिल करूँगा इसमें और 100% येलो कलर फिल कर दूँगा और दूसरी तरफ जो है मैं बिल्कुल यहाँ पर जो है 100% येलो कलर फिल कर दूँगा। ये हमारे सामने जो है कुछ फाउंटेन फिल कलर यहाँ पर आ गया है। उसके बाद हम लोगों ने करना क्या है, हम लोगों ने इनकी आउटलाइंस को यहाँ पे करना है। जैसा कि मैं यहाँ पे करता हूँ 5 पर कॉर्नर्स गो लाइन कैप्स बिहाइंड फिल स्केल विद इमेज करके मैंने इसको कर देना है यहाँ से ओके। और इसकी आउटलाइन का कलर मैं यहाँ कर देता हूँ वाइट और तीनों की जो है आउटलाइंस को मैं यहाँ से कर देता हूँ वाइट 5x5 थिकनेस की हम लोग यहाँ पे रखेंगे आउटलाइंस। तीनों की मैंने आउटलाइंस को मैंने यहाँ पे जो है 5x5 थिकनेस का कर दिया। अब हम लोग जो है इनमें टेक्स्ट वगैरह ऐड करेंगे। जैसा कि मैंने यहाँ पे पहले से ही लिख के रखा हुआ है टेक्स्ट, मैं जस्ट यहाँ पे जो है एडजस्टमेंट मैं आप लोगों को करके दिखा रहा हूँ। बाकी जो है मैं आप लोगों को जो है इसकी CDR फाइल जो है प्रोवाइड कर दूंगा, वहाँ पर जाके आप लोग जो है किसी भी तरह की जो है एडिटिंग इसमें कर सकते हैं। आप लोग जो है कहीं भी इस डिज़ाइन को जो है सेट कर सकते हैं। अब मैं इनमें कलर्स वगैरह जो है इसमें मैं चेंज कर देता हूँ। सो फाइनली फ्रेंड्स यहाँ तक जो है हम लोगों ने कर लिया। अब उसके बाद हम लोगों ने यहाँ पे क्या करना है, सिंपली हम लोगों ने जो है तीनों लेयर्स को यहाँ से सिलेक्ट करना है और सिलेक्ट कर लेने के बाद हम लोगों ने जो है इन्हें डुप्लीकेट कर लेना है। तो सिंपली मैंने तीनों लेयर को यहाँ सिलेक्ट करके नीचे जो है बल्कि यहाँ मैं डुप्लीकेट कर लेता हूँ। सो डुप्लीकेट कर लेने के बाद मैंने यहाँ पे जो है इसे CMYK पे कन्वर्ट टू बिटमैप करना है। सो जैसे ही मैं यहाँ से कन्वर्ट टू बिटमैप करूँगा उसके बाद हम लोगों ने चले जाना है यहाँ से ड्रॉप शेडो के टूल में और यहाँ से जो है हम लोगों ने सिंपली इसकी शेडो को ड्रॉप कर देना है। सो जैसे ही मैं यहाँ स्पेस जो है नोट से नोट मिला रहा हूँ शेडो की तो यहाँ पर जो है हमारे सामने शेडो आ जाएगी। उसके बाद हम लोगों ने शेडो की थिकनेस को यहाँ से बढ़ाने के लिए इस लाइन को सिंपली हम लोगों ने ड्रैग करना है राइट साइड पर। तो सिंपली ये हमारे सामने यहाँ पर जो है शेडो यहाँ पे जो है फास्ट हो गई। उसके बाद हम लोगों ने करना क्या है, सिंपली हम लोगों ने जो है इसको यहाँ से डिलीट कर देना है और बिल्कुल जो है शेडो को हम लोगों ने यहाँ पे रख लेना है। उसके बाद हम लोगों ने करना क्या है, सिंपली हम लोगों ने जो है यहाँ पे एक रेक्टेंगुलर ड्रॉ करनी है। बिल्कुल मैंने यहाँ पे एक रेक्टेंगुलर ड्रॉ की, कंट्रोल क्यू का बटन प्रेस करके मैंने जो है इसको कर्व कर लिया। कर्व कर लेने के बाद मैंने शेप टूल को सिलेक्ट किया और यहाँ पर जो है मैंने नोट्स वगैरह ऐड कर दी। जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि मैंने जो है किस तरह से जो है यहाँ पर नोट्स को ऐड किया और ऐड कर लेने के बाद जो है बिल्कुल जो है मैंने यहाँ से इसकी शेप को जो है थोड़ा सा डिस्टर्ब कर दिया मैंने रेक्टेंगुलर की शेप को। इसमें मैंने यहाँ से वाइट कलर फिल कर दिया, आउटलाइन को मैंने यहाँ से बिल्कुल ख़त्म कर दिया और अपने डिज़ाइन में मैंने इसको कर दिया पावर क्लिप। उसके बाद हम लोगों ने करना क्या है, जो हम लोगों ने शेडो यहाँ पे क्रिएट की थी सो सिंपली हम लोगों ने उस शेडो को जो है इस अपने जो है बैंड्स के ऊपर जो मैंने यहाँ पे जो है 3 बैंड्स बनाए हैं उसके ऊपर मैंने इसको लगा देना है और जो है उसके बैक पर जो है मैंने इसको यहाँ पे पावर क्लिप में जाके जो है मैंने इसके अंदर इसको कर देना है पावर क्लिप। सो फाइनली फ्रेंड्स जैसा कि आप लोगों ने यहाँ पे देखा कि हम लोगों ने एक 3D से बैंड्स यहाँ पर जो है हम लोगों ने क्रिएट कर लिए हैं
उसके बाद हम लोगों ने करना क्या है, यहाँ पर जो है मेरे सामने एक जो है यहाँ पर मैंने रखा हुआ है, एक यानी कि इंटरनेट से उठा कर रखा हुआ है मैंने वुड बैकग्राउंड का जो है इफ़ेक्ट। तो सिंपली मैं इसको यहाँ पर जो है मैं एडजस्ट करूँगा। तो यहाँ से मैंने इसके साइज़ को थोड़ा सा बड़ा कर देना है, थोड़ा सा नीचे की जानेब मैं इसको खींच देता हूँ। यहाँ तक मैं थोड़ा सा नीचे की जानेब इसे खींचा है, बैक ऑफ पेज करके जो है मैं इसको अपने जो है फ्लेयर में लगा देता हूँ। सो फाइनली फ्रेंड्स, उसके बाद हम लोगों ने यहाँ पे करना क्या है, सिंपली हम लोगों ने जो है इसको यहाँ सेलेक्ट करना है और यहाँ से जो है इसका हाफ एरिया हम लोगों ने यहाँ से कर देना है ट्रांसपेरेंस। नीचे वाले एरिया को हम लोगों ने कर दिया बिल्कुल ट्रांसपेरेंस। ट्रांसपेरेंस करने के बाद हम लोगों ने जो है इसको यहाँ से जो है एक बार कन्वर्ट टू बिटमैप करना है ग्रे स्केल पर। तो सिंपली यहाँ ग्रे स्केल पर कन्वर्ट टू बिटमैप कर लेने के बाद जो है हम लोगों ने इसको जो है बिल्कुल जो है बैक ऑफ पेज कर देना है शिफ्ट। जैसे ही हम लोग अपने कीबोर्ड से शिफ्ट पेज डाउन का बटन प्रेस करेंगे तो ये जो है लेयर हमारी बिल्कुल जो है बैक ऑफ पेज चली जाएगी। तो यहाँ तक हम लोगों ने कर लिया और उसके बाद हम लोग जो है यहाँ से पावर क्लिप से बाहर आ गए। सो ओके नाज़रीन, उससे बाद हम लोग जो है यहाँ पर सारे टेक्स्ट वगैरह ऐड कर लेने से पहले हम लोग जो है यहाँ पर एक फ़ोटो जो कि मैंने पहले से ही इंटरनेट से मैंने यहाँ पे उठा कर रखी हुई है, मैंने डाउनलोड करके पहले की रखी हुई है जो कि मेरी सोर्स फाइल है यहाँ पर। तो सिंपली मैंने इसको यहाँ पर जो है छोटा कर लिया। छोटा कर लेने के बाद मैंने यहाँ से जो है इसको कन्वर्ट टू बिटमैप किया मैंने CMYK पर। ओके, उसके बाद मैं चला गया कलर कोरेक्शन में। कलर कोरेक्शन में जाने के बाद मैंने थोड़ा सा जो है इनको ब्राइट किया मैंने इनके फेस को यहाँ से, और यहाँ से मैंने प्रीव्यू चेक किया। सो प्रीव्यू चेक कर लेने के बाद यहाँ से मैंने ब्लैक चैनल को सिलेक्ट किया और यहाँ से जो है जो ब्लैक कलर हमारे यहाँ पे फीका पड़ गया है मैं उसको यहाँ पर जो है जस्ट डार्क कर रहा हूँ। यहाँ से मैंने थोड़ा सा और इसको डार्क किया, यहाँ तक जो है मेरे सामने बेस्ट है। सो फाइनली मैंने इसको यहाँ से ओके कर दिया। ओके कर लेने के बाद हम लोगों ने क्या करना है, यहाँ से जाना है बिल्कुल ट्रांसपेरेंसी टूल में और यहाँ से हम लोगों ने इतने एरिया को जो है बिल्कुल यहाँ से हम लोगों ने कर देना है ट्रांसपेरेंस। और इसको जो है मैं एक बार फिर कन्वर्ट टू बिटमैप करता हूँ CMYK पे। ओके, उसके बाद हम लोगों ने करना क्या है, इन फोटोज़ को जो है मैं एडजस्ट करता हूँ। अब तो ये जो हमारे सामने फोटो है मैंने इसको यहाँ पे सिंपली जो है एडजस्ट कर देना है और यहाँ से ऊपर से मैं इसको थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ यहाँ तक। और उसके बाद जो है मैं इसको कर देता हूँ अपने डिज़ाइन में यहाँ से पावर क्लिप। सो फाइनली फ्रेंड्स, उसके बाद हम लोगों ने यहाँ पे करना क्या है, हम लोगों ने यहाँ पे जो है अपने सारे टेक्स्ट वगैरह जो कि हमने यहाँ पे जो है पहले से लिख कर रखे हुए हैं तो मैं इसको यहाँ से सिंपली फ्रंट ऑफ पेज करता हूँ। और फ्रंट ऑफ पेज कर लेने के बाद जो है अपने फ्लेयर पर हम लोग इसको एडजस्ट करते हैं। सो फाइनली मैंने यहाँ से जो है अपने टेक्स्ट को मैंने यहाँ पे जो है ड्रैग किया और ड्रैग कर लेने के बाद जो है इनके कलर्स वगैरह को मैं यहाँ पे चेंज कर देता हूँ। मैं थोड़ा सा यहाँ से मैं टेक्स्ट को थोड़ा सा बड़ा करता हूँ यहाँ तक, और यहाँ पर जो है मैं कलर को चेंज कर देता हूँ। जैसा कि मैंने यहाँ ब्लू कलर सेलेक्ट कर दिया, नीचे जो है मैंने यहाँ पर रेड कलर फिल कर दिया सॉल्यूशन का कलर, फिर मैं यहाँ पर ब्लू करता हूँ और नीचे जो है काल अस को हम लोगों ने यहाँ पर सेट करना है, एडजस्ट करना है। उसके लिए हम लोग यहाँ पे जो है एक बैंड क्रिएट करेंगे रेक्टेंगुलर टूल की मदद से। बिल्कुल सेम प्रोसेस वही है जो कि हम लोगों ने पहले यहाँ पे जो है किया है। तो काल अस के हम लोगों ने कलर को यहाँ से कर देना है वाइट, और वाइट कर लेने के बाद यहाँ से आउटलाइन को मैं इसके यहाँ से बिल्कुल ख़त्म कर देता हूँ। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि हम लोगों ने जो है काल अस का जो है बैंड वो भी हम लोगों ने यहाँ पर लगा दिया है। नीचे जो है हमारे सामने यहाँ पर जो काफ़ी सारी थ्योरी है तो मैं इसको नीचे डुप्लीकेट करता हूँ। डुप्लीकेट कर लेने के बाद जो है मैं इसको यहाँ से जो है थोड़ा सा छोटा कर देता हूँ। यहाँ से मैंने इसको जो है छोटा कर देना है, थोड़ा सा जगह के हिसाब से मैं इसको छोटा कर देता हूँ। यहाँ तक मैंने जो है अपनी जो है शॉर्ट डिस्क्रिप्शन की जो लाइन्स हम लोगों ने यहाँ पर क्रिएट करनी होती हैं तो उनको हम लोग यहाँ पर छोटा कर देते हैं। सो उसके बाद हम लोगों ने यहाँ पर जो है एलिमेंट्री कैंप हम लोगों ने ऊपर टाइप करना है। तो वो हम लोग यहाँ पे कैसे टाइप करेंगे, सिंपली हम लोगों ने यहाँ पे एक रेक्टेंगुलर ड्रॉ करनी है और इसके कॉर्नर्स को हम लोगों ने थोड़ा थोड़ा गोल कर देना है, फुल गोल नहीं करना। इसमें हम लोगों ने यहाँ से वाइट कलर को फिल कर दिया और यहाँ से जो है अपने टेक्स्ट को फ्रंट ऑफ पेज किया। फ्रंट ऑफ पेज कर लेने के बाद मैंने इसको जो है बिल्कुल सेंटर में कर देना है और यहाँ से जो है मैं रेक्टेंगुलर के जो है साइज़ को थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ।
दोनों को सिलेक्ट करके हम लोगों ने जो है इसको कंबाइन कर लेना है कंट्रोल एल से। उसके बाद हम लोगों ने इसकी आउटलाइन को मैं यहाँ से थोड़ा सा जो है आउटलाइन को मैंने यहाँ पे जो है 1% दे दिया। उसके बाद हम लोगों ने सिंपली जो है इसको यहाँ डुप्लीकेट करना है, और उसके बाद हम लोगों ने करना है इसको कन्वर्ट टू बिट मैप CMYK के पे, और यहाँ से हम लोग चले जाएंगे ड्रॉप शेडो के टूल पे, और यहाँ से जो है सिंपली हम लोगों ने जो है इसकी शेडो को ड्रॉप कर देना है। शेडो की क्वालिटी को हम लोग बिल्कुल लो रखेंगे, यहाँ से हम लोग शेडो की क्वालिटी को बिल्कुल लो रखेंगे। लो रखने के बाद मैंने इसको जो है इससे अलहदा किया, और यहाँ से मैंने इसको किया फ्रंट ऑफ पेज, और इसकी बैक पे जो है मैंने शेडो को एडजस्ट कर दिया। सो फाइनली फ्रेंड, जैसा कि आप लोगों ने यहाँ पे देखा कि एलिमेंट्री कैंप का जो है वर्ड हम लोगों ने कितने यहाँ पर जो है स्टाइलिश से जो है अंदाज में यहाँ पे लिखा है। उसके बाद हम लोगों ने करना क्या है, नीचे वाले सारे टेक्स्ट को हम लोगों ने यहाँ पे सेट कर लेना है, जो कि मैंने पहले से यहाँ पे लिखे हुए हैं, सॉल्यूशंस सॉल्यूशन सॉफ्टवेयर फॉर एक्स्ट्रा एक्सपीरियंसेस फॉर बेस्ट। ओके, तो मैं इसके जो है यहाँ पे कलर्स वगैरह को मैं चेंज कर लेता हूँ, जैसा कि सॉल्यूशन का कलर मैंने यहाँ पे कर दिया ब्लू, सॉफ्टवेयर फॉर रेड कलर, एक्स्ट्रा को मैंने यहाँ से कर देना है यहाँ से सियान, और एक्सपीरियंसेस को मैंने यहाँ से कर देना है रेड रेड कलर, और फॉर बेस्ट को मैंने यहाँ से कर देना है ब्लू कलर। ओके, सबको मैंने यहाँ से जो है सिलेक्ट किया, और यहाँ से जो है मैंने थोड़ा सा ऊपर इनको जो है यहाँ पर कर दिया। उसके बाद हम लोगों ने करना क्या है, यहाँ पर हम लोगों ने जो है डिस्क्रिप्शंस की लाइंस हमारी यहाँ पर आती हैं, तो हम लोग जो है सिंपली वो लाइंस यहाँ पर ऐड कर देते हैं, जैसा कि मैंने यहाँ पे पहले से ही बना कर रखी हुई हैं, तो मैं नीचे भी एक ऐड कर देता हूँ। उसके बाद हम लोगों ने करना क्या है, एरो के निशान हम लोगों ने यहाँ पे बनाने हैं, तो सिंपली मैंने यहाँ से जो है बेजियर टूल लिया, और बेजियर टूल की मदद से मैंने यहाँ पे एक लाइन क्रिएट की। इसकी थिकनेस को मैंने यहाँ से कर देना है 10 पर, कॉर्नर्स गोल लाइन कैप्स बिहाइंड फिल स्केल विद इमेज करके मैंने इसको कर देना है यहाँ से ओके। बल्कि यहाँ से जो है मैं इसकी ओपेसिटी थोड़ा सा कम कर लेता हूँ 5 पर, और एक को नीचे डुप्लीकेट किया, और डुप्लीकेट कर लेने के बाद जो है ये हमारे सामने कुछ एरो का साइन यहाँ पे बन गया। दोनों को मैंने सेलेक्ट कर लेना है यहाँ से, और सेलेक्ट कर लेने के बाद मैंने इसको कंबाइन कर लेना है। सो कंबाइन कर लेने के बाद ये हमारे सामने जो है एरो का साइन यहाँ पर आ गया है। इसके बाद हम लोग जो है इसकी थिकनेस को थोड़ा सा कम भी कर सकते हैं या ज़्यादा, जैसा हम लोग यहाँ पे करना चाहें कर सकते हैं। सो फाइनली फ्रेंड, जैसा कि आप लोगों ने देखा यहाँ पर जो है हमारा 85% जो है फ्लेयर यहाँ पे हमारा ड्रॉ हो गया है। उसके बाद हम लोगों ने करना क्या है, सबसे नीचे हम लोग जो है यहाँ पे मैं अपनी वेबसाइट का नाम वगैरह, यहाँ पे जो आप लोग जो है अपने फ्लेयर वगैरह का या स्कूल का फ्लेयर बना रहे हैं, तो स्कूल की वेबसाइट का नेम वगैरह यहाँ पे जो है आप लोग टाइप कर सकते हैं, डोमेन नेम वगैरह। तो जस्ट मैंने यहाँ पे ये क्रिएट किया है। अब जो है ऊपर मैं कुछ डिज़ाइनिंग करने के लिए मैं यहाँ पे जो है स्टार वगैरह बनाने जा रहा हूँ। सिंपली मैंने यहाँ से पॉलीगन टूल को सिलेक्ट किया, और यहाँ से जो है मैंने पॉलीगन शेप को यहाँ पे मैंने ड्रॉ कर दिया, और यहाँ से जो है मैं स्टार्स को जो है डुप्लीकेट करता हूँ। यहाँ से मैंने जस्ट डुप्लीकेट किए स्टार्स को, ये हमारे सामने 1 2 3 4 5 6 स्टार्स हो गए। अब इनमें मैं जो है यहाँ पर डिफरेंट कलर्स फिल करता हूँ, जैसा कि मैं यहाँ पर रेड कलर फिल कर देता हूँ, इसमें मैंने यहाँ से ब्लू कलर फिल कर दिया, इसमें मैंने यहाँ से जो है ग्रीन कलर सिलेक्ट कर दिया, और यहाँ मैं इसको कर देता हूँ ऑरेंज कलर पे, और सबको मैंने यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट कर लेने के बाद इन सब की मैंने यहाँ से आउटलाइंस को बिल्कुल ख़त्म कर देना है, और बिल्कुल जो है मैं इसके पेज के सेंटर में मैंने इसको कर देना है। और ऊपर वाली जो हमारी यहाँ पे जो है नीचे हम लोगों ने यहाँ पे जो है सारे डिस्क्रिप्शंस वगैरह छोटे छोटे हम लोगों ने यहाँ पे टाइप किए हैं, तो उन सबको मैं यहाँ पे सिलेक्ट करके जो है बिल्कुल फ्लेयर के जो है मैं सेंटर में कर देता हूँ। सो फाइनली फ्रेंड, जैसा कि आप लोगों ने यहाँ पे देखा कि हम लोगों ने किस तरह से जो है बहुत ही प्यारे से स्टाइल का जो है यहाँ पर हम लोगों ने एक स्कूल का फ्लेयर ड्रॉ करना सीखा है। तो नाज़रीन, अगर आप लोगों को मेरी आज की वीडियो पसंद आई हो तो नीचे लाइक का बटन ज़रूर दबाइएगा, और अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे यूट्यूब चैनल अनस कंप्यूटर एंड ग्राफिक्स को यूट्यूब के ऊपर सब्सक्राइब नहीं किया, तो बिना वक्त गवाए हमारे यूट्यूब चैनल अनस कंप्यूटर एंड ग्राफिक्स को यूट्यूब के ऊपर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियोज़ डेली बेस पर आप लोगों के लिए लेकर हाजिर होता रहता हूँ। ओके नाज़रीन, आज की वीडियो के लिए सिर्फ इतना ही, इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम, पाकिस्तान जिंदाबाद।